ये देखिए, ये है एसी करंट के लिए। बाकी ये है 2 जोन का पैनल लूप है, ये इन आउट। बाकी ये पावर सप्लाई है, SMPS जिसे बोलते हैं। और ये है अपना, ये होटर के लिए है कनेक्शन। और ये है लूप कार्ड, एक लूप कार्ड ही है, 2 लूप कार्ड है, 2 जोन का पैनल है।